नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे और आपके इस YouTube चैनल में जिसका नाम है नॉलेज अबाउट मेडिसिन्स। तो दोस्तों आज मैं आपको खांसी की एक असरदार दवाई बताऊंगा जो कि दोस्तों बहुत ही सस्ती मिल जाएगी आपको मार्केट्स में और उसका रिज़ल्ट भी बहुत ज़्यादा होगा। दोस्तों आजकल कुछ डॉक्टर्स क्या करते हैं, कुछ मेडिकल स्टोर वाले या केमिस्ट स्टोर क्या करते हैं, आपको दवाई की खुराक देते हैं, आपसे 30-40 रुपए ले लेते हैं और आपको सिर्फ 2 खुराक दे देते हैं, जिसे कि डोज भी बोलते हैं इंग्लिश में। 2 या 3 खुराक देते हैं, लेकिन दोस्तों अंदर की बात आपको बिल्कुल भी नहीं पता होती है कि वो आपको जेनरिक मेडिसिन्स देते हैं। जेनरिक दवाइयाँ का स्ट्रिप, जो पूरा स्ट्रिप होता है, वो आप जो दवाइयाँ होती है जैसे कि अमोक्सिसिलिन हो गया या और भी 2-3 सोल्ट है जो खांसी के लिए बहुत ही असरदार है, वो बहुत ही सस्ते आते हैं। वो आपको 10 से 15 रुपए की दवाई देकर आपसे 30 से 40 रुपए ले लेते हैं। आप उनसे पूरी जानकारी बिल्कुल भी नहीं लेते कि ये स्ट्रिप पूरा कितने का है और आप मुझे कितनी टैबलेट्स दे रहे हैं। पहले तो आप उनसे पूरी जानकारी लें कि ये स्ट्रिप किस काम आता है, ये कितने का स्ट्रिप है। दूसरी बात दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बहुत सी ऐसी बातें बताऊंगा जो कि आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेशनल रहेगी। मैं आपको बताऊंगा कि जेनरिक मेडिसिन का कोई नुकसान तो नहीं होता। खांसी की दवाई के लिए आपको कौन सी दवाई असरदार रहेगी। मैं बेस्ट कफ सिरप भी बताऊंगा लास्ट में इस वीडियो में, क्योंकि मुझे भी खांसी लगी थी। मैंने कई सारे सिरप का प्रयोग किया, लेकिन एक सिरप ऐसा है जिससे मुझे जो कि बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है सिर्फ 2 दिन के अंदर अंदर। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, आप उस पर क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। दोस्तों मार्केट में आपको अमोक्सिसिलिन 500 का स्ट्रिप जो है वो बहुत ही आसानी से 25 रुपीज़ का मिल जाएगा। तो दोस्तों अगर आप 2 कैप्सूल की डोज बनाएं तो 5 रुपीज़ की आपको जो है वो कैप्सूल्स मिल जाएंगे। दोस्तों आप एक एक स्ट्रिप जो है वो घर पे लेकर रख लें, कहीं ना कहीं पे आपको ज़रूरत पड़ ले जाएगा। दोस्तों ये मैंने नई सीरीज़ शुरू की है जिसमें मैं आपको घर में ही खुराक बनानी सिखाऊंगा, वो भी बिल्कुल सस्ते में, और अच्छी मेडिसिन रेफ़र करूंगा आपको, जिससे कि आपकी खांसी, जुकाम, बुखार, वोमिटिंग, उल्टियाँ, हर चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे ठीक हो सकते हैं घर में ही। आज की वीडियो खांसी के टॉपिक पे है। तो दोस्तों खांसी के लिए ज़्यादातर लोग जो है अमोक्सिसिलिन यूज़ करते हैं आपकी कफ़ के लिए, आपके रेशे के लिए, लेकिन दोस्तों उसके साथ और भी मेडिसिन लेना बहुत ही ज़रूरी है जिससे कि आपको खांसी से जल्दी राहत मिल जाए। अगर दोस्तों आपको ड्राई कफ़ है, बिल्कुल सूखी खांसी आ रही है, तो आप उसके साथ लिवोसिट्रिन अम्ब्रोक्सल ले सकते हैं, जो कि आपको 15 रुपये के आसपास 15 गोलियों का स्ट्रिप मिल जाएगा आसानी से। अगर आप मार्केट में जाकर उनसे बोलें कि आपको जेनरिक मेडिसिन चाहिए लिवोसिट्रिन अम्ब्रोक्सल की, तो वो आपको कम रेट लगाएंगे। अगर आप दोस्तों सिर्फ बोल देंगे कि आपको सिर्फ लिवोसिट्रिन अम्ब्रोक्सल चाहिए, तो वो आपको ज़्यादा रेट लगाएंगे। दोस्तों डॉक्टर्स क्या करते हैं, जो महंगी महंगी दवाइयाँ प्रेफर करते हैं जिसमें भी उनका भी मार्जिन ऐड किया होता है। दोस्तों अगर आप डॉक्टर्स के पास जाएंगे तो वो सिर्फ आपको महंगी ही दवाइयाँ लिखेंगे। अगर आप केमिस्ट स्टोर के पास जाएंगे तो वो आपको सस्ती दवाइयाँ दे सकते हैं अगर आप जेनरिक दवाइयाँ उनसे मांगेंगे। जेनरिक दवाई लेने से कोई भी नुकसान नहीं होता है, सिर्फ सॉल्ट सेम होना चाहिए, कंपनी ब्रांडेड की होनी चाहिए। तो दोस्तों कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है जेनरिक दवाई लेने से। अब दोस्तों बात आती है खांसी के टॉपिक पे कि अगर आप अमोक्सिसिलिन के साथ आपको कौन सी टैबलेट लेनी चाहिए। दोस्तों 5 रुपये के 2 अमोक्सिसिलिन कैप्सूल हो जाते हैं। उसके साथ दोस्तों लिवोसिट्रिन एंड अम्ब्रोक्सल टैबलेट लें आप, 2 टैबलेट वो ले लें, 2 रुपये की वो टैबलेट हो जाती है। अगर आपका गला भी पेन कर रहा है तो उसके साथ आप निमोस्लाइड टैबलेट्स ले सकते हैं, 2 टैबलेट निमोस्लाइड, 2 टैबलेट्स अमोक्सिसिलिन एंड 2 टैबलेट्स लिवोसिट्रिन अम्ब्रोक्सल। अगर आपको खांसी बहुत ज़्यादा आती है तो ये दवाई आपके लिए बहुत ही असरदार रहेगी। इसके बाद दोस्तों कुछ लोगों को है सिर्फ सूखी खांसी आती है, जिसे कि ड्राई कफ बोलते हैं, उनको कफ बिल्कुल भी नहीं आता है। उसके लिए भी दोस्तों मैं बताता हूँ, उसके लिए एक सोल्ट होता है लिवोसिट्रिजिन मोंटेलुकास। वो दोस्तों रात के समय आप एक टैबलेट ले सकते हैं, उससे आपको बहुत ही जल्दी आराम आएगा, आपकी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा असर रहेगा। अब दोस्तों बात आती है, कुछ लोगों ने अमोक्सिसिलिन टैबलेट्स, अमोक्सिसिलिन कैप्सूल जो है वो खा रखे होते हैं, उनको कोई भी असर नहीं होता है। उसके बाद दोस्तों एक सोल्ट आता है एजिथ्रोमाइसिन 500 मिलीग्राम और एजिथ्रोमाइसिन 250 मिलीग्राम। दोस्तों जो एजिथ्रोमाइसिन 500 मिलीग्राम है वो आप अपने डॉक्टर से एक बार सलाह ले लें, जिस भी आप मेडिकल स्टोर से या केमिस्ट स्टोर से जाएंगे उनसे एक बार सलाह ले लें कि मुझे इस तरह की खांसी आती है, तो मेरे लिए ये वो परफेक्ट रहेगा। क्योंकि दोस्तों अभी मैं आपको पूरा देख के डायग्नोस तो नहीं कर सकता हूँ, लेकिन दोस्तों फिर भी मैं बताता हूँ कि अमोक्सिसिलिन अगर आपको असर ना करें तो उसके बाद एजिथ्रोमाइसिन लेना चाहिए। एजिथ्रोमाइसिन खांसी के लिए बहुत ही असरदार माना जाता है। 3 टैबलेट का वो एक स्ट्रिप होता है, 1 टैबलेट डेली लेते हैं, 25 रुपीज़ की आपको 3 टैबलेट्स मिल जाएंगी, यानी कि 8 रुपये के
आसपास आपको एक टैबलेट मिल जाएगी। दोस्तों 1 या 2 टैबलेट से ही उसका जो है असर होना शुरू हो जाता है और आपको खांसी से राहत मिल जाती है। 1 टैबलेट एजिथ्रोमाइसिन और 1 टैबलेट लिवोसेट्रिन अम्ब्रोक्सल अगर आप ले लें तो आपको 1 दिन में ही खांसी का जो है असर होना शुरू हो जाता है। अब दोस्तों बात आती है डोसेज की। दोस्तों जो कि अडल्ट डोज है वो अमोक्सिसिलिन की है जो वो 500 मिलीग्राम है। जो कि 18 साल से ऊपर के व्यक्ति है वो 500 मिलीग्राम लें। 12 से 18 साल के जो बच्चे हैं या फिर सियाने हैं वो 250 मिलीग्राम अमोक्सिसिलिन कैप्सूल यूज़ करें। उससे नीचे वाले जो बच्चे हैं वो अमोक्सिसिलिन DT टैबलेट यूज़ करें जो कि डिस्पर्सिबल टैबलेट होती है। अब दोस्तों बात आती है कफ सिरप की। दोस्तों मुझे बहुत ही ड्राई कफ थी, मैंने बेनाड्रिल ड्राई कफ वाला सिरप यूज़ किया, उसके बाद कोफ्रिल सिरप यूज़ किया, टोरेक्स यूज़ किया, मुझे किसी का भी रिज़ल्ट नहीं मिला। दोस्तों लास्ट में मैंने हनीटस सिरप किया यूज़ जो कि आयुर्वेदिक डाबर का बनाया हुआ सिरप है जो कि बहुत एक बेस्ट सिरप है। दोस्तों उसका 2 दिन के प्रयोग के बाद ही जो है मुझे खांसी आनी बंद हो गई थी। दोस्तों मैं भी आपको यही प्रेफर करूँगा कि आप 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच दोपहर को और 1 चम्मच शाम को हनीटस सिरप का प्रयोग करें, उससे खांसी का बहुत ही जल्दी असर हो जाता है। वन ऑफ द बेस्ट सिरप हनीटस माना जाता है डाबर कंपनी का। अब दोस्तों मैं आपको कहूँगा कि अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगली वीडियो मैं कोल्ड के ऊपर लेकर आऊँगा, आपको सस्ती मेडिसिन बनानी सिखाऊँगा, खुराक बनानी सिखाऊँगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए कि ये वीडियो सभी तक पहुँच जाए। अगली वीडियो लेकर जल्दी वापस आऊँगा। जय हिंद।